अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका अपना डॉक्टर अहमद खान नियाज़ी। होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं और नज़ला ज़ुकाम खांसी जो है इसके बुरे असरात हमें मिलना स्टार्ट हो गए हैं। तो स्मोक का भी कुछ असर नज़र आ रहा है इस चीज़ के अंदर। गला ख़राब हो रहा है, लोगों की आंखों से पानी बहना स्टार्ट हो रहा है, आंखों के अंदर जलन, गला ख़राब और इस तरह के इश्यूज जो है वो काफ़ी सारे नज़र आ रहे हैं। तो आज जो है इसी टॉपिक पे बात करेंगे। मेरे पास क्लिनिकल विजिट पे जो पेशेंट्स आते हैं जिनका गला ख़राब है, अगर आपको गले के अंदर खराश सी महसूस हो रही है, गले के अंदर रेशा सा बनना स्टार्ट हो रहा है, या आपका गला जो है वो बिल्कुल पक चुका है, खाना पीना आपका जो है वो डिस्टर्ब हो रहा है, पानी नहीं पी पा रहे गला पकने की वजह से, बोलने में तकलीफ है और पूरा दिन जो है गले के अंदर एक दर्द है, ये सूरत हाल का अगर आपको सामना करना पड़ रहा है, या फिर आप जो है इस खांसी है और स्टार्ट हो रही है तो रुकने का नाम नहीं ले रही, या दिन में किसी एक स्पेसिफिक, जैसे बच्चों में अक्सर रात को खांसी जो है वो बड़ी तेज हो जाती है, तो ऐसी सूरत हाल के लिए आपके लिए एक ज़बरदस्त किस्म की रेमेडी लेके आया हूँ। वो हजरात जिनको नज़ला ज़ुकाम रहता है, यानी कि उनको ज़ुकाम फ्लू अगर स्टार्ट हो गया है तो वो वैसे भी ठंडी हवा, ठंडा पानी, नहाने के बाद इन तरह के मामलात की वजह से भी हो सकता है, या फिर आपको किसी भी किस्म की कोई एलर्जी है। जैसे कुछ लोगों में एलर्जी होती है जिसके बाद उन्हें छींके आना, सुबह के वक्त स्पेशली जो फजर का टाइम होता है, तो उस वक्त जो है अगर ठंडी हवा लगती है या वो ठंडा पानी पी लेते हैं तो उसके बाद जो है छींके, नज़ला ज़ुकाम स्टार्ट हो जाता है, आंखों से पानी आना और छींके बिल्कुल रुकती नहीं है। तो ऐसे अफराद के लिए एक ज़बरदस्त किस्म का काढ़ा सा लेके आया हूँ। ये जो मेडिसिन है इसको आप ग्रीन टी की तरह बॉयल करके भी पी सकते हैं, और अगर चाहें तो इनको आप पीस के इनका सफूफ भी बना सकते हैं। जो भी इस रेमेडी के अंदर इंग्रेडिएंट्स ऐड होंगे, काइंडली वो नोट फरमा लें। जितनी जितनी मिकदार बताऊंगा इतनी मिकदार ले लें। इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त किस्म के आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर आपकी चेस्ट इन्फेक्शन है, अगर आपका नज़ला ज़ुकाम जम चुका है, आप सुबह उठते हैं तो थूक के साथ आपको बलगम आता है, या फिर आपके कानों के ऊपर बोझ रहता है, माथे के ऊपर बोझ रहना, ये भी बलगम की एक इंडिकेशन है कि बलगम अगर जम जाता है तो उससे आपको फ्रंट साइड पे जो है पेन सा स्टार्ट होता है, या आपको कानों के ऊपर भारीपन सा स्टार्ट होता है। ये अक्सर विंटर सीजन के अंदर, इस मौसम सरमा के अंदर स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आपको बच्चे कंप्लेन करते हैं या आपको खुद से महसूस होता है तो आप ये इंग्रेडिएंट्स बना के इंशाल्लाह इस रेमेडी से अफादा हासिल कर सकते हैं। आपने जो है 25 ग्राम जो है गाओ ज़ुबान लेना है। 25 ग्राम आपने गुल बनफशा या बनफशा जड़ी बूटी बाहर सानी पंसारी से मिल जाती है, ये आपने ले लेनी है। 25 ग्राम जो है इसके अंदर आपने अनाब डाल देना है। अनाब कोशिश कीजिए जितना खुश्क होगा उतना इसको ग्राइंड करना या उबालना आसान होगा। और इसके बाद आपने 15 ग्राम जो है मुलट्ठी ले लेनी है, और 15 ग्राम आपने इसके अंदर सौंफ डाल देना है। अब आप चाहें इस रेमेडी को इनटेक करने के, खाने के दो तरीकेकार हैं। एक तो तरीकेकार ये है कि आप कम से कम जो है ये जो 25-25 और 20 15-15 ग्राम चीज़ें ली हैं, इनके लिए 3 गिलास जो है पानी लें, उसके अंदर इन तमाम चीज़ों को डालें और इसको जोश दें, उबालें। जब आपको एस्टिमेटेड हाफ पानी जो है वो बॉयल हो जाए तो आप इसको 2-4 दिनों के लिए सेव कर सकते हैं। किसी बर्तन में, बोतल में डाल के रख लें। सुबह नाश्ते के बाद 1 कप जो है उसको गर्म करें, और इस कप को सुबह जो है नाश्ते के बाद इस्तेमाल करें ग्रीन टी की तरह, और 1 कप जो है रात खाना खाने के बाद सोते हुए 1 कप इस्तेमाल कर लें। इंशाल्लाह जितना आपका बलगम जमा हुआ होगा, नज़ला ज़ुकाम खांसी होगा, वो हमेशा के लिए इससे ख़त्म हो जाएगा और आप बड़ा लाइट सा फील करेंगे। सीने के ऊपर जो बोझ होगा वो भी ख़त्म हो जाएगा। कुछ लोगों को महसूस होता है कि उन्हें दमे का इशू है, या फिर वो रात को सोते हैं तो उनका सांस जो है उन्हें महसूस होता है कि बंद हो रहा है। इन सूरत हाल में भी आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह जितना आपका सांस लेने का प्रॉब्लम है, उसके अंदर रुकावट है, ये दूर हो जाएगी इससे। अब इसका दूसरा भी एक तरीकेकार है कि आप जितने इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल कर रहे हैं इन तमाम को आप अच्छी तरह ग्राइंड करके पीस के सफूफ सा बना लें। और अगर आपकी एज 15 साल से कम है तो आधा चम्मच जो है आप इसका ले सकते हैं गर्म पानी के साथ। और अगर आपकी एज 15 साल से लेके ऑनवर्ड 70 साल 80 साल तक है तो आप इसका 1 चम्मच जो है सुबह नाश्ते के बाद और 1 चम्मच रात के खाने के बाद इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। कोशिश करें इन तमाम रेमेडीज जो मैं बता रहा हूँ इनके साथ साथ आपने परहेज़ किन चीज़ों से करना है, कि बिकॉज नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बलगम, रेशा, इन तमाम चीज़ों में परहेज़ भी बहुत ज़रूरी है। सुबह का आप नाश्ते में पराठा कुछ दिन के लिए छोड़ दें। आप दही का अगर इस्तेमाल करते हैं वो छोड़ दें।
चावल, मैदा और बेसन से बनी हुई चीज़ें, इन चीज़ों को कुछ टाइम के लिए छोड़ दें। ठंडा पानी और ठंडा दूध, अगर दूध आप किसी मेडिसिन के लिए या वैसे खुद से घर में इस्तेमाल करते हैं पीने के लिए, तो दूध जब भी आपने पीना है इसको अच्छी तरह बॉयल करें और गरम-गरम दूध पिएँ ताकि वो रेशा बनने का जो प्रोसेस है उसमें इफ़ेक्ट ना करे। तो इन तमाम चीज़ों को इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त आपको रिज़ल्ट्स मिलेंगे और आप इसको मुतमईन होकर इस्तेमाल कर सकेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।